हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी बंदे से गुनाह होता है और वो अल्लाह के सामने हाथ उठा के तौबा करता है तो अल्लाह फरिश्तों से कहते हैं कि देखो ये मुझसे तौबा कर रहा है ना, तो इसको यकीन है कि कोई खुदा है, कोई रब है जो इसके गुनाह पे सजा भी दे सकता है और मुआफ भी। हालांकि अभी अल्लाह ने सजा दी नहीं है, कोई नजर भी नहीं आ रही सजा इसको यकीन है कि मेरा कोई रब है जो इस गुनाह पे सजा भी दे सकता है और